क्योंकि बच्चा बीमार तो पूरा परिवार बीमार। गुड़ की चाशनी बनाओ, क्या करो, गुड़ की चाशनी बनाओ, उसमें सौंठ डाल दो अच्छी मात्रा में, और उसकी बर्फी टाइप की जम जाती है, वो चॉकलेट जैसी लगती है। ट्राई करके जिनके बच्चे सुबह सुबह स्कूल जा रहे हैं उनको नियम से खिलाओ। ठंडी का वो बहुत कड़वी नहीं लगती, बहुत अच्छी लगती है, मतलब थोड़ा तीखा थोड़ा मीठा जैसा लगता है, बहुत स्वादिष्ट लगता है। वो इतना अच्छा है कि आपके बच्चों को सर्दी जुकाम उन चीज के लिए, और जो ठंडी के कारण वायरल इन्फेक्शन हो रहा है उससे बचाने के लिए बहुत राहत वाली चीज है। आपको अपने बच्चों को जरूर देना चाहिए, क्योंकि सुबह सुबह बच्चे लगभग सभी स्कूल 6-7 बजे के ठंडी में जा रहे हैं, तो प्राय करके उनको जब वो जाए, जो भी आप दूध वगैरह जो भी देते उसमें उनको पहले वो खिला दे, फिर दूध वगैरह पिला के फिर भी भेजें।